रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब ठीक ठाक हो गए और खैर खैरियत से हो गए। तो आज की इस वीडियो में लेकर आया हूं थोड़ी जी सर्दी दी रेसिपी हवाले नाल। ते मौसम अजकल चेंज होन दिया, उस वजह नाल स्पैशल कावा लैके आए हैं, यानी कि ਉਹਦੇ वास्ते गला खराश नज़ला जुकाम वास्ते स्पैशल कावा तैयार करना अज। ते मुख्तसर दी चीज़ां वा, तो आइए देख लें फटाफट कावा कैसे बनाते हैं ज़बरदस्त। एक पैन के अंदर 2 कप पानी ऐड कर देना। पानी के अंदर ऐड कर देने चीनी। चीनी टेस्ट के हिसाब नाल ऐड करनी। एक छोटी इलायची ऐड कर देनी है कुट के। एक दालचीनी का छोटा जिहा टुकड़ा ऐड कर देना। सौंफ ले लेनी है एक पटा 4 टीस्पून। उन्होंने अच्छे तरीके नाल मसल लेना वा। मसल के ते ऐड कर देना वा पानी के अंदर। माशाअल्लाह जी कावे के अंदर सारिया चीज़ां ऐड कर दित्तियां वा। ते दालचीनी का ज़्यादा ख्याल रखना वा। दालचीनी इस वजह तो पाई है ताकि नज़ला जुकाम जी खांसी है ना वो हट जाएगी इंशाअल्लाह। तो इनू हुण अच्छे तरीके नाल 2-3 हवाले दवा लीए कावे नूं। माशाअल्लाह जी साडा कावा रेडी नहीं होया। 1 कप रह गया बकाया पका पका के। तकरीबन 10 मिनट लगे आ पानी पकाउण ते साडा 1 कप रह गया। हुण असीं इनू चुल्हे का बटन ऑफ करके ते विच कावे दीयां पत्तियां ऐड कर देनियां ते 5 मिनट लई असीं इनू दम दे देना कावे नूं। पत्तियां ऐड करनियां वा, ज़्यादा नहीं करनियां, तकरीबन 10-15 हैगियां वा जिहड़ियां ऐड करनियां। देख लो, नज़र मार लो अच्छे तरीके नाल। ठीक है, पत्तियां नूं ऐड कर देना वा। पत्तियां नूं ऐड करन तो बाद ढक्कन दे देना वा सॉस पैन के उपर। 4-5 मिनट हो गए। हुण असीं ढक्कन चक के कावे नूं भुन लेना। साडा कावा रेडी हो गया इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह रखे खैर। आ कावा जो तुसीं पी लेना वा, तुहाडा नज़ला जुकाम खांसी खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।